मेरा नाम बीना है। मैं आईपी एक्सटेंशन में रहती हूँ। मैं एक हाउसवाइफ हूँ। मैं घर पे ही रहती हूँ, अपने परिवार को देखती हूँ। बाकी मुझे 5 साल पहले हार्ट की प्रॉब्लम हुई थी, बीपी भी था और हम सब मौसम बदलते जुकाम खांसी वगैरह बहुत होता था। मैं 5 साल से नेचुरल लाइफ स्टाइल से जुड़ी हुई हूँ। तब से आज तक मेरे को ना खांसी जुकाम हुआ, ना मेरा बीपी बढ़ा आगे। और मेरी हार्ट की जो प्रॉब्लम 90% ब्लॉकेज थी, मेरी डॉक्टर ने बताया था, मैंने सीटी एंजियोग्राफी कराया, उसने मेरी 90% ब्लॉकेज थी। वो मेरी 5 साल में पहले मैंने जब इसको फॉलो किया, उससे मेरी 3 महीने के अंदर मेरी हार्ट की ब्लॉकेज ठीक हो गई है, बीपी ठीक हो गया है, जुकाम खांसी जो मौसम बदलते होता था वो बिल्कुल ठीक हो गया है मेरा। आज मैं बिल्कुल स्वस्थ महसूस करती हूँ। इस नेचुरल लाइफ स्टाइल को फॉलो करेंगे तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, इसलिए आप इसे फॉलो करें, इससे आपको बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। थैंक यू। आप एक हमारे साथ नारा लगाएं, हम स्वस्थ हैं, हम स्वस्थ हैं। हम सभी को स्वस्थ कर रहे हैं और हम पूरे वर्ल्ड को स्वस्थ कर रहे हैं।